بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أن أقول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله أحد بهذا الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد ثابت قدمی استقامت صبر و احتساب سے کام لیں یہ چوتھا یا دوسرا نقطہ شیخ نے بیان کیا یعنی ان فتنوں کے ظہور کے وقت لوگوں کی طرف سے ماحول کی طرف سے مخالفین کی طرف سے یا خود اپنے گھر والوں کی طرف سے جو بھی رکاوٹیں آئیں اس کے پائے ثبات میں کمزوری پیدا نہ ہو جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد حدیثوں میں اس پر ابھارا گیا ہے عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویل للرب من شر قد اقترب فتن كخطأ الليل المظلم يذبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا يعبي قوم دينهم بأرض من الدنيا قليل المتمسك يومئذ بدينه كالقبيث على الجمر او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اس حدیث کو امام احمد نے حنبل نے مسلم احمد کے اندر نقل کیا ہے کہ تباہی ہے عرب کے لیے اس شر سے جو قریب آ چکا ہے یعنی اس کی صورت یہ ہے کہ اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح فتنے ظاہر ہوں گے جن کے اثرات سے آدمی صبح کو مومن ہوگا اور شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا کچھ لوگ اپنے دین کو دنیا کی تھوڑی سی پونجی کے عوض بیچ دیں گے اس وقت اپنے دین پر صادق قدم رہنے والے کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی چنگاری کو اپنے ہاتھ سے پکڑے ہوئے ہیں آپ دیکھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں یہ بات بیان کی بلکہ دوسری حدیث کے اندر بھی جس کو امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب الفتن کے اندر سیدنا انس رضی اللہ عنہ سے روایت کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا یأتی علی الناس زمان الصابر فیہم علی دینہ کالغبیث علی الجمری علی الجمری اور کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آئے گا جس میں اپنے دین پر صبر اگلے صفحے پر جائیں صبر و ثبات کے کام لینے والے کی مثال ایسی ہوگی گویا وہ انگارے کو ہاتھ میں تھامے ہوئے ہیں یہاں پر تھوڑا ٹھہرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ملا علی قاری رحمہ اللہ نے کیا کہا ملا علی قاری رحمہ اللہ لکھتے ہیں بظاہر حدیث کا معنی یہ ہے کہ جس طرح انگار کو ہاتھ پر رکھنا بڑے صبر و تحمل اور بڑی مشقت و برداشت کرنے کا کام ہے اسی طرح ان دونوں میں اپنے دین اور اپنے نور ایمانی کی حفاظت بہت بڑے صبر کا متقاضی ہے اس علامہ ملا علی قاری رحمہ اللہ کا قول مرقات المفاتی سے نہیں وہاں سے نہیں کہاں سے نقل کیا آپ دیکھیں تحفۃ الاحوذی تحفۃ الاحوذی کس کی کتاب ہے علامہ عبد الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ کی یہ ایسی شرح ہے جس کے متعلق محمد راشد رضا مصری نے کہا کہ روح زمین پر ترمذی کی اس سے بہترین شرح نہیں ہے تحفۃ الاحوذی علامہ عبد الرحمن مبارک پوری کی مایاناس تصنیف ہے بڑی قابل شخصیت ہے فاضل شخصیت ہے اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمت فرمائے پڑھنے سے جو ان کی زندگی جو ہے یعنی پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے ان کی زندگی یہاں پر یہ بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی کہ ایسا مرحلہ آئے گا گویا کیا ہوگا کہ دین پر ثابت قدم رہنا گویا ایسا ہوگا کہ ایک شخص نے اپنے ہاتھ پر انگارہ رکھا ہو امام ذہبی رحمہ اللہ اسیر علام النبلاء کے اندر امام عساکر رحمہ اللہ تاریخ دمشق کے اندر علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ البدایہ والنہایہ میں ایک عجیب و غریب واقعہ نقل کرتے ہیں ایک مشہور اور معروف امام کا
जो इमाम तबरानी रहमहुल्ला के शागिर्द थे, इब्ने कुतैबा रहमहुल्ला के शागिर्द थे, बल्कि इमाम दारकुतनी रहमहुल्ला जैसे मुहद्दिसीन आपके जो है उनके आप उस्ताद रह चुके हैं, चाहे वो इमाम दारकुतनी हो, अली अल-मिदानी हो, अली इब्ने उमर अल-हलबी हो, रहमहुल्ला अजमईन। ये कौन है साथियों? ये अल्लाहु अकबर अबू बकर मोहम्मद इब्ने हमद इब्ने सहल अर-रमरी रहमहुल्ला, जिनका इंतकाल 363 हिजरी में हुआ। इनके मुतअल्लिक बड़ा दिलचस्प वाकया और दिल को दहला देने वाला वाकया इन मुअर्रिकीन ने नकल किया। असल में ये जो है बहुत बड़े फकीह थे, मुहदिस थे अपने जमाने के। उस वक्त क्या हुआ साथी, यानी चौथी सदी हिजरी की मैं बात कर रहा हूँ, अबेदुल्ला महदी, इसने फातिमी जो रवाफिस थे, शिया थे, उनकी हुकूमत को कायम किया, और महदिया यानी जो उनका दारुल खलीफा था, तो ये कहाँ था? ये तूनिस यानी आज का जो मॉडर्न टूनिसिया है वहां के इलाके पर था, यानी 16 मील दूर कैरावान से। तो अब उसके बाद उबैदुल्ला महदी के जो बेटे थे उन्होंने जो है सल्तनत को संभाला, हत्ता कि अबू तमीम ने इस्माइल, जिसका नाम मोइज़ुद्दीनिल्लाह भी था, उसने मिस्र यानी इजिप्ट को फतह कर लिया। और जब उसने मिस्र को फतह किया तो जुमा के दिन 8 रमदान 362 हिजरी में वो वहां पर दाखिल हुआ। और ये पूरे फातिमी हुकूमत क्या थे? रवाफिस थे, शी थे। लेकिन अहले मिस्र अहले फलस्तीन क्या थे? अहले सुन्नत वल जमात सुन्नी थे। अब इनकी वजह से जो फितना हुआ वो तारीख जानती है, तारीख के अंदर लिखा हुआ है, जाहिर सी बात हम उस पर जो है जाना नहीं चाहते। उन्हीं में से एक शख्स या एक आलिम दीन जो उनके खिलाफ थे और वहां से भागकर कहां चले गए? दिमश चले गए। वो थे इमाम नाबुलसी यानी अबू बकर नाबुलसी रहमहुल्ला, जिनका जिक्र अभी हम कर रहे हैं। जब यही मोइज़ुद्दीनिल्लाह दिमश गया यानी शाम को गया और शाम को फतह कर लिया, तो उसने वहां पर भी क्या किया? बाहर सी बात, शिया था, तरावी को उसने रोक दिया, बहुत सारे नमाजों को उसने रोक दिया वहां पर। इमाम अबू बकर नाबुलसी रहमहुल्ला अहले सुन्नत वल जमात से थे। उन्होंने बाज़ाब्ता ये फतवा दिया कि अगर हमारे पास 10 तीर हो तो सिर्फ एक तीर तुम रोमियों के खिलाफ फेंको, और 9 तीरें तुम किसके खिलाफ फेंको? 9 तीरें तुम फातिमों के खिलाफ फेंको। जब अबू अहमद अल कितामी ने इनको जो है करामिता को जो है हराया, तो इमाम नाबुलसी को जो है, इमाम नाबुलसी जब पकड़े गए यानी उनको जो है दुश्मनों ने कैद कर लिया, अब ताज्जुब करेंगे, मोइज़ुद्दीनिल्लाह यही बदबख्त जो शी था उसने उनसे कहा कि हमें पता चला है कि तुमने ये फतवा दिया है कि 10 अगर तीरें हो तो क्या करो, एक तीरें जो है तुम रोमियों के खिलाफ फेंको और जो है 9 तीरें हमारे खिलाफ। तो कहा मैंने ऐसा नहीं कहा, बल्कि मैंने ये कहा, अल्लाह अकबर, इस्तकामत देखें, बहादुरी और दिलेरी देखें। इमाम अबू बकर रहमहुल्लाह ने कहा नहीं, मैंने ऐसा नहीं कहा, मैंने तो ये कहा कि अगर 10 तीरें हो तो 9 तुम पर नहीं बल्कि 10 के 10 जो है तुम पर मारा जाए, क्योंकि तुमने अल्लाह रब्बुल इज्जत के नाजिल करते दीन को बदल दिया है, और जो सालिहीन है, जो नेक लोग हैं, उनको तुमने बगैर रहम के, बगैर किसी जुर्म के नाजायज तौर पर कत्ल कर दिया है। तो जाहिर सी बात उसको इतना गुस्सा आया हुक्म गवर्नर को कि उसने कहा कि इनको कहाँ लाया जाए, इनको जो है लोगों के दरमियान लाया जाए और इनको सजा दी जाए। और एक यहूदी को हुक्म दिया, राफजी और यहूदियों की खास दोस्ती है, यहूदी को हुक्म दिया कि इनके चमड़ी को खार दिया जाए, चमड़ी को अलग कर दिया जाए। अबू जर अल हाफिज रहमहुल्ला कहते हैं कि जब बनु उबैद ने इनको जो है कैद किया और चमड़ी को निकालता, बल्कि जो जल्लाद आप ताज्जुब करेंगे, जब जल्लाद जो चमड़ी निकाल रहा था, बल्कि पैर के नाखून से सर तक यानी पूरी चमड़ी को आपके जिस्म से निकाला गया। इमाम दारकुतनी रहमहुल्ला जब ये वाकया बयान करते हैं तो रोते हुए कहते हैं कि जब उनकी चमड़ी को निकाला जा रहा था तो सुभान अल्लाह, हमारे उस्ताद, हमारे इमाम कुरान मजीद की आयत पढ़ रहे थे, काना ज़ालिका फिल किताबी मस्तूरा, ये हर बात जो हर जुल्म मुझ पर किया जा रहा है ये अल्लाह ताला के पास जो लिखा जा रहा है। और जल्लाद को जब वो निकाला जा रहा था, जब वो सीने तक पहुंचा तो उसको इतना रहम आ गया देखकर कि उसने खुद एक छुरा लेकर आपके सीने में दाखिल कर दिया ताकि आपकी रूह आसानी से कब्ज हो जाए। यानी जल्लाद को रहम आ गया वो जुल्म को देखकर। मामर इब्न अहमद रहमहुल्लाह कहते हैं कि अबू बकर रहमहुल्लाह को जब निकाला जा रहा था तो उस हालत में भी आप अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र कर रहे थे और आप दीन पर साबित कदम थे, कुरान मजीद की तिलावत जो है आपके जिस्म से सुनाई दे रही थी। इब्ने असासा अल मिस्री बयान करते हैं, जब आपका इंतकाल हुआ तो हमने आपको ख्वाब में देखा,
का मा फअल अल्लाह बिका या अबा बकर, बताओ कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे साथ क्या किया। इमाम ज़हबी अस्सिर अल-मनुबला की 16वीं जिल्द आप उठा कर देखिए, उसमें लिखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरे गुनाहों को माफ कर दिया और कहा कि जन्नत में तुम जैसे जिंदगी गुजारना चाहो वैसे तुम जिंदगी गुजार सकते हो। तो साथियों, दीन पर साबित कदम रहना बहुत यानी ऐसा मरहला है कि इंसान उसका तसव्वुर नहीं कर सकता। लेकिन यहां पर यह भी बात याद रखें कि जो इस पर सब्र कर ले, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों को जन्नत की बशारत दी है जो अबदी कामयाबी है। इमाम तबरानी मौजमुल औसत में नकल करते हैं कि जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं, आप लोगों ने बार बार ये वाकया सुना होगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के बाजार से गुजरते, देखते कि जो जुल्म सैयदा सुमैया, अम्मार और यासर यानी इन सहाबा पर जो जुल्म हो रहा था उनको देखते, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, अबशिरू के बशारत है किसके लिए, आले यासर मौईदकुमुल जन्नत, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुमसे जन्नत का जो है वादा किया है। तो ये दीन पर सब्र करना, और ये मत समझे कि आप कि ये पुराने वाकयात है, नहीं, आप उठा कर देखें। सुभान अल्लाह, बात से बात याद आ गई, चंद दिन पहले किताब छपी है यादगार सलफ, अल्लामा अब्दुल्ला गाजी पूरी रहमतुल्लाह अलैह जो हिंदुस्तान के मारूफ आलिम दीन है, उनके मुताल्लिक उसके अंदर सफा नंबर 22 पर लिखा है कि जब उनको ये इत्तला मिली कि उनका बेटा, जो उनके बेटे का नाम इब्राहिम था, जब उनका इंतकाल हुआ तो अल्लामा अब्दुल्ला गाजी पूरी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि अपने अहलिया से कि जाओ वजू कर लो। वजू करने के बाद कहा कि हमारे बेटे इब्राहिम अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए हैं, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा कि जब मुसीबत में मोमिन मुब्तला हो जाए, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह, उसे चाहिए कि सब्र और नमाज के साथ अल्लाह ताला की मदद तलब करे। आप देखें कि कैसी इस्तेकामत अल्लाह रब्बुल इज्जत अहले ईमान को देता है। अल्लाह हम सबको ऐसी इस्तेकामत नसीब फरमाए, आमीन। बात से बात दूसरी तरफ चले गई, ऐसे वक्त में इस्तेकामत एक मुश्किल अम्र जरूर है, लेकिन हर मुसलमान से इस्तेकामत का मुतालबा है। फिर अगर कोई बंदा इस्तेकामत इख्तियार कर लेता है तो इसका अज्र भी ज्यादा है, इसका अंदाजा दर्ज ज़ेल हदीस से बखूबी होता है। एक ताबी अबू उमय्यता शाबानी बयान करते हैं कि मैंने हजरत अबू सालबा अल-कुशनी रज़ी अल्लाह से सवाल किया है, अबू सालबा आप इस आयत के बारे में क्या फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अलैकुम अन्फुसकुम ला यज़ुर्रुकुम मन ज़ल्ला इज़ा हतदैतुम, अरे ईमान वालों अपनी फिक्र करो जब तुम राह रास पर चल रहे हो तो जो शख्स गुमराह रहे इससे तुम्हारा कोई नुकसान नहीं। हजरत सालबा रज़ी अल्लाह तआला जवाब दिया, अल्लाह की कसम तुमने इस आयत के बारे में साहिब इल्म व कब्र से पूछा है, मैंने इस आयत से मुताल्लिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बल अतमिरु बिल मारूफ व तनाहौन अनिल मुनकर हत्ता इज़ा रअयता शुहन मुतान व हवान मुत्तबियन मुत्तबन व दुनिया मुअसरतन व ईजाब कुल्लि ज़ी रअयिन बिरअयिही। अगले सफ़े पर जाए, बिराई फ़ाले का यानी बी नफ्स का वदा अंकल अवामी फ़ाइन्ना मिन वराइकुम अय्याम सब्र असब्र असब्र फीही मिस्लु कब्ज़न الجمري للعامل فيه مثل أجر 50 رجلا يعملون مثل عمله قال يا رسول الله أجر 50 منهم قال أجر 50 منكم। और कमा खाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि तुम्हें चाहिए कि उस वक्त नेकी का हुक्म देते रहो और बुराई से रोकते, हत्ता कि जब देखो कि बुक्ल व कंजूसी हुकूमत की चल रही है, काइशात की यानी देखो कि बुक्ल व कंजूसी की हुकूमत चल रही है, काइशात की बंदगी हो रही है, हर मामले में दुनिया को तरजीह हासिल है और हर शख्स अपनी राय में मगन है, तो फिर अपने आप को फिक्र कर लो, अपने आप की फिक्र कर लो और आम लोगों को छोड़ दो, और याद रखो कि तुम्हारे पास सब्र के दिन आने वाले हैं। और दिनों में सब्र करना यानी शरीयत के बातों पर अमल करना, इन पर साबित कदम रहना, ऐसे होगा जैसे हाथ में आग के अंगारे पकड़ना होता है। इन दिनों में दीन पर साबित कदम रहने वाले का अज्र इस जैसे 50 आमिलों के बराबर होगा। रावी हदीस हजरत अबू सालबा ने सवाल किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों में 50 आमिलों के बराबर अज्र मिलेगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं बल्कि तुम्हारे 50 आमिलों के बराबर अज्र मिलेगा। सुभान अल्लाह, इस एक हदीस से अंदाजा लगाया जा सकता है कि फितनों के दौर में दीन पर इस्तेकामत और साबित कदम किस कदर मुश्किल काम है। लेकिन आखिरत के मुसाफिर के लिए ये भी जरूरी है कि अपने ईमान की हिफाजत करे, दीन पर साबित कदम रहे, हर मुमकिन अमल साले का अहतमाम करे और अल्लाह ताला से अजर अजीम की उम्मीद रखे। एक और हदीस में इरशाद नबवी है, अगले सफ़े पर जाए, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इबादतु फिल हरज का हिजरती इलैया, फितना व फसाद के जमाने में अल्लाह ताला की इबादत
करना मेरी तरफ हिजरत करने के बराबर है। इस हदीस में जहाँ एक तरफ फितना व फसाद के दौर में इबादत का अजर व सवाब बयान किया गया है कि ऐसा शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मदीने मुनव्वरा की तरफ हिजरत के शर्फ से मुशर्रफ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ दो बड़े अहम उमूर भी मुतनब्बे किए जा रहे हैं। पहला, फितना व फसाद के दौर में अमल साले पर उभारा जा रहा है बल्कि ताकीदी अम्र करार दिया जा रहा है, क्योंकि इस वक्त मदीने मुनव्वरा की तरफ हिजरत वाजिब और एक ताकीदी अम्र था। फितना व फसाद के दौर में अमल साले की अदायगी और इस पर पाबंदी के सामने मुश्किल की तरफ भी इशारा है, क्योंकि जिस तरह अपने घर बार जायदाद व कारोबार और वतन को छोड़कर एक नई जगह मुंतकिल होना मुश्किल तरीन काम था, इसी तरह फितना व फसाद के दौर में इबादत व इताअत का भी अमल मुश्किल होगा, क्योंकि ऐसे वक्त में बुराई की तरफ दावत देने वाले और मुनकर पर ताऊन करने वाले और कुफर व शिर्क पर उभारने वाले लोग ज्यादा होंगे, और खैर की तरफ दावत देने वाले और नेकी के काम पर ताऊन करने वाले लोग कम बल्कि बसा औकात मादूम होते, मादूम यानी बिल्कुल नहीं होंगे। नीज फितनों से मुतालिक एक और हदीस में इरशाद नबवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, व इन्ना उम्मतकुम हाजी जो इला आफियतुहा फी अव्वलिया। अगले सफ़े पर जाए, जी आफियतुहा फी अव्वलिया व सयुसीबु आखिरहा बलाउन व उमूरुन तुनकिरूनहा व तजिउ फितनतुन फयुअर्रिकुफु बाजुहा बाजन व तजिउल फितनतु फयकूलुल मुमिन हाज़िही मुहलिकती सुम्मत तनकशिफु व तजिउल फितनतु फयकूलुल मुमिन हाज़िही हाज़िही फमन अहब्बा अन यहज़ह अनिन नारी व यदखुलुल जन्नता فلتأتيه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم कि इस उम्मत की आफियत इसके पहले हिस्से में और इसकी आखिरी हिस्से में ऐसी आजमाइश और ऐसे ऐसे मामलात पेश आएंगे जिन्हें तुम अजीब महसूस करोगे, फिर पे दर पे फितने जाहिर होंगे जो एक दूसरे को मामूली बना देंगे, चुनाच एक फितना जाहिर होगा तो मोमिन कहेगा कि ये तो मेरी तबाही का सामान है, फिर वो फितना छट जाएगा, लेकिन जल्दी एक दूसरा फितना जाहिर होगा तो मोमिन कहेगा ये तो यकीनन मेरी तबाही का सबब बनेगा। लिहाजा ऐसे मौकों पर जो चाहता है जहन्नम से बच जाए और जन्नत में दाखिल हो जाए तो उसे चाहिए कि इसकी मौत इस हाल में आए कि वो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता हो और लोगों के साथ वैसे ही मामला करे जैसे मामला अपने लिए पसंद करता है। फितनों के बाब में इस हदीस मुबारक की दो बड़ी अहम बातों की तरफ इशारा है। पहली, फितनों के वक्त में एक मोमिन को अपने ऊपर बेदीनी का खौफ रखना चाहिए और उसे हम वक्त डरते रहना चाहिए कहीं ये फितना इसकी बेदीनी और दीन से इनहराफ का सबब ना बन जाए। दूसरा, फितनों की शिद्दत के दौर में ईमान व अमल पर साबित कदमी और इस्तेकामत, अगले सफ़े पर जाए, इस्तेकामत जरूरी है, क्योंकि आजमाइश और मसाइब में फिसल जाना जन्नत से महरूमी का सबब बन सकता है। नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। भाइयों, लिहाजा हर मोमिन को चाहिए कि इस पुरफितन दौर में सब्र सबात और दीन पर इस्तेकामत को लाजिम पकड़े, असर हाजिर की गुनागू रुकावटों से निपटने के लिए हिम्मत से काम ले, आजमाइशें परेशानियों अजियतों को सहते हुए सिरात मुस्तकीम पर गामजन रहे। उससे ये यकीन होना चाहिए कि जन्नत का रास्ता मुश्किलात से घिरा हुआ है, इस राह पर कदम रखने वालों के लिए रहमत अमन और सुकून की जगह सिर्फ जन्नत ही है, अलबत्ता जन्नत तक पहुंचने से कबल एक ऐसी तवील गहरी और परीज घाटी है जिसमें चारों तरफ सब्र के खारदार झाड़ियां हैं, मसाइब की बड़ी बड़ी चट्टाने हैं, आजमाइशों के खौफनाक और तारीक गड़े हैं और परेशानियों के जहरीले जानवर और हार्ड खाने वाले दरिंदे हैं। उन्हीं पत्थरों से चलकर अगर आ सको तो आओ, मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशा नहीं है। मशहूर अहले हदीस शायर मौलाना अब्दुस्सलाम असलम कानपुरी रहमहुल्लाह कहते हैं, तलाश मंजिल पे जाने वालों निशान मंजिल ना भूल जाना, किराए हक में हजार शैतान मिले कहीं है मिला करेंगे। और इन सब से पहले इरशाद बारी ताला है, फक्कु रक़बतिन औ इत'आमु फ़ी यौमिज़ी मस्क़बा, यतीमों
مقربة أو مسكينا ذا مضربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. جیسے سورہ بلد کے اندر اگلے صفحے پر چلے جائیں. سو اس سے نہ ہو سکے گا گھاٹی میں داخل ہونا. اور کیا سمجھا کہ گھاٹی ہے کیا؟ کسی گردن کی آزاد کرنا یا بھوک والے دن میں کھانا کھلانا کسی رشتہ دار یتیم کو یا خاکسار مسکین کو. پھر ان لوگوں میں سے ہو جانا پھر ان لوگوں میں سے ہو جاتا جو ایمان لائے اور ایک دوسرے کو صبر کی اور رحم کرنے کی تلقین کرتے رہے. یہی لوگ ہیں جو دائیں بازو والے یعنی جنتی اور خوش نصیب ہے. اصحاب یمین بننے اور جنت کی وراثت کا حقدار بننے کے لیے کن صفات کی ضرورت ہے؟ ان کا ذکر ان آیت میں اختصار کے ساتھ ہوا ہے. انسان کے اعمال کی قبولیت کے لیے اللہ اور آخرت پر ایمان بنیادی حیثیت رکھتا ہے. صرف ایمان لے آنا کافی نہیں بلکہ ایمان والوں کا ساتھ دینا بھی ضروری ہے. صبر کرنا اور لوگوں کو صبر کی تلقین کرنا اہل ایمان کی نہایت ہی اہم صفت ہے. بلکہ مسلمانوں کی زندگی تو صبر ہی صبر ہے. اسلام کی راہ میں پیش آنے والے مشکلات کو قندہ پیشانی سے برداشت کرنا صبر ہے. احکام شریعت پر ثابت قدم رہنا بھی صبر ہے اور ان پر پابندی کرنا بھی صبر ہے. تفسیر القرآن سے یہ اقتباس لیا گیا. حاصل کلام یہ کہ استقامت اور ثابت قدمی دین اسلام کی بنیادی اصولوں میں سے ہے جس کے بغیر دنیا میں کامیابی اور آخرت میں نجات ممکن نہیں، خاص کر اس پرفتن دور میں. اگلے صفحے پر جائیں. ایک مومن صادق کے ایمان اور اس پر استقامت کا بہت بڑا امتحان ہے. جبکہ آج بہت سے ایماندار اور راہ حق پر دعویٰ کرنے والے اور اپنے گروہ کو طائف منصورہ مصداق سمجھنے والے لوگ بھی اس میدان سے پیچھے ہٹتے نظر آ رہے ہیں. یعنی یہ کسے کہہ رہے ہیں؟ شیخ اہل حدیثوں کو. آج بہت سی نقاب پوش عورتیں اپنے چہرے کے نقاب اور سروں کے دوپٹے کو پھینکتی نظر آ رہی ہے. بہت سے اہل علم کی داڑیاں جو سنت نبوی کے مطابق تھی آج ظالم قینچیوں کی نظر ہو گئی ہے. بہت سے داعیہ نے توحید و دعوت کا کام بڑی لگن اور اخلاص سے شروع کیے تھے آج مال کے حصول میں مشغول اور دنیا داروں کے پیچھے لالچی مکھیوں کی طرح بھاگتے نظر آ رہے ہیں. دیکھیں آپ، ایسے حالات میں مجھے حضرت حذیفہ رضی اللہ کی وہ حدیث یاد آ رہی ہے جو صحیح بخاری و مسلم وغیرہ میں با الفاظ مروی ہے. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دو باتیں بتلائی ہے، ایک بات تو میں دیکھ چکا ہوں اور دوسری کا انتظار کر رہا ہوں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان الامانۃ نزلت فی جذر قلوب الرجال ثم نزل القرآن فعلموا من القرآن وعلموا من السنۃ. امانت لوگوں کے دلوں کے تہ خانوں میں اتری، پھر قرآن اترا، لوگوں نے قرآن سیکھا اور سنت کا علم لیا. حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ پھر کہتے ہیں کہ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس امانت کے اٹھ جانے کے بارے میں بھی ہمیں بتلایا. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نام الرجل نومتا فتقبض الامانۃ من قلبه فيظل اثرها مثل الوقت ثم ينام النومتا فتقبض الامانۃ من قلبه فيظل اثرها. اگلے صفحے پر جائے. اثرها مثل المجل كجمر دهرجته على رجلك فَنَفِتَ فَتَرَاهُ مُنْتَبِرًا وَلَيْسَ فِيهِ شَيْءٌ ثُمَّ أَخَذَ حَثًّا فَدَحْرَجَهُ عَلَى رِجْلِهِ فَيُصْبِحُ النَّاسُ يَتَبَايَعُونَ لَا يَكَادُ أَحَدٌ يُوَدِّ الْأَمَانَةَ حَتَّى يُقَالَ إِنَّ فِي بَنِي فُلَانٍ فُلَانٍ رَجُلًا أَمِينًا حَتَّى يُقَالَ لِلرَّجُلِ مَا أَجْلَدَهُ مَا أَظْرَفَهُ مَا أَقْلَهُ وَمَا فِي قَلْبِهِ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ قَرْدَلٍ مِنْ إِيمَانٍ اور کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. آدمی ایک بار سوئے گا تو اس کے دل سے امانت ختم کر دی جائے گی. صرف اس کا دھندلا سا نشان رہ جائے گا. پھر جب وہ دوبارہ سوئے گا تو امانت کا باقی حصہ بھی اٹھا لیا جائے گا، البتہ ابلے کی طرح اس کا نشان رہ جائے گا، جیسے انگارے کو اپنے پیر پر لڑکھا تو وہ حصہ پھول جاتا ہے، تم لوگ اسے ابھرا ہوا دیکھتے ہو لیکن اس کے اندر کچھ نہیں ہوتا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کنکری لی اور اپنے پاؤں پر لڑکھا دیا. مزید آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر لوگ خرید و فروخت اور معاملات کریں گے لیکن کوئی بھی پوری امانت ادا نہ کرے گا، یہاں تک کہ کہا جائے گا کہ فلاں خاندان میں ایک امانت دار آدمی رہتا ہے. نوبت یہاں تک پہنچے گی کسی آدمی کے بارے میں کہا جائے گا وہ کس قدر لائق ہے، کس قدر مضبوط ہے اور کس قدر عقل مند ہے، جبکہ اس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان
ना होगा। इस हदीस में दीन हक से इनहराफ की जिस सूरत हाल का जिक्र है वो किसी दलील की मोहताज नहीं। आज हम में से हर शख्स ये मुशाहिदा कर रहा है कि अमल खैर पर ताउन और दीन की मदद पर साथ देने वाले अमानतदारों की कमी खतरनाक और अफसोसनाक हद तक पहुंच चुकी है। अगले सफ़े पर जाएं। इस हदीस का मकसद भी इस मौजू के मुतालिक दीगर हदीसों की तरह फरीजा अमानत जो फिल वाक़े फरीजा इस्लाम की हिफाजत और इस पर इस्तेकामत पर उभारना है। चुनाचे इस हदीस मुबारक की शरह में उलमा ने जिन हदीसों का जिक्र किया इससे यही अम्र वाज़ेह होता है। शेख ने कहा कि फतहुल बारी देख सकते हैं, अब हाशिया देख लें। इस हदीस की शरह में जिक्र शुदा हदीसों में से एक हदीस यहाँ खसूसी तौर पर काबिल जिक्र है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने इमाम अबू दाऊद ने इसको सुनन में नकल किया। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार फितनों का जिक्र करते हुए फरमाया, कैफ बिकुम व बज़मान औ यूशी का अन यअति ज़मान युग़रबलु अन्नासु फीही ग़रबलतन तबका हासलतु मिन अन्नासि क़द मरजत قودهم واماناتهم واختلفوا فكانوا هكذا وشبك بين اصابعه فقالوا وكيف بنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تحقدون ما تعرفون وتذرون ما تنكرون وتقبلون على امر قاصتكم وتذرون امر عامتكم او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ان قريب ایسا وقت آئے گا کہ لوگوں کو اچھی طرح چھان لیا جائے گا امانت دار اور اہل ایمان کو اٹھا لیا جائے گا। अगले सफ़े पर जाएं और लोगों में जिनकी हैसियत चोकर और बोरे की होगी वही बाकी रह जाएंगे, जिनको जिनके अहद व मवाइद में बेवफाई होगी, अमानतें जाया करेंगे और अच्छे बुरे इस तरह घुल मिल जाएंगे कि नेक व बद और अमानतदार और बद दियानत में तमीज मुश्किल हो जाएगी। ये कहते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ की उंगलियों को एक दूसरे में डालकर दिखाया तो आप सल्लल्लाहु फरमाया कि ऐसे वक्त में तुम्हारा क्या किरदार रहेगा। साहबा ने अर्ज किया रसूलल्लाह तो इस वक्त हम क्या करेंगे। आप सल्लल्लाहु फरमाया जो नेकी के काम हो इन पर अमल पैरा रहना और जो बुराई के काम हो इनसे दूर रहना, अपने खवास नेक लोगों के तरीके की तरफ मुतवज्जे रहना और आवाम के तसर्रुफात से किनारा कश रहना। आखिरी जुमला का एक मानी ये भी किया गया है कि तुम लोग खास अपनी और अपने अहले खाना की इसलाह की फिक्र करना और आम लोगों की तौर तरीके से दूर रहना। नीज यही हदीस सहल बिन साद रजी अल्लाह से मरवी है जिसके अल्फाज में इस्तकामत की दावत और भी वाज है। चुनाचे हजरत सहल बिन साद बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन अम्र रजी अल्लाह तआला को मुखातब करते हुए फरमाया, कैफ बिका इज़ा बक़ीता फी खुसालति मिन अन्नासि वक़द मरजत उदहुम व अमानातुहुम व अख्तलफू फसारु हकज़ा व शब्बक बैना أصابه فقال الله ورسوله أعلم قال أعمل بما تعرف وأما تنكر وإياك التلون وإياك والتلون يلفظ کو یاد رکھے تلون وإياك والتلون في دين الله وعليك بقاسة نفسك ودع أوامهم यानी इस हदीस में भी अगले सफ़े पर जाए। इस वक्त तुम्हारा क्या हाल होगा जब नेक लोग उठा लिए जाएंगे और तुम छान बूरे जैसे बेवजन लोगों में बाकी रह जाओगे जिनके नजदीक हद व पैमान और अमानतों की कोई परवाह ना होगी और लोग एक दूसरे के साथ बिल्कुल घुल मिल जाएंगे। यानी तमाम लोगों का किरदार तकरीबन एक जैसा होगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों हाथ की उंगलियों को एक दूसरे में डालकर बतलाया। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अम्र ने अर्ज किया, अल्लाह और उसके रसूल बेहतर जानते हैं, लिहाजा आप हमें क्या हुक्म देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, नेकी को अपनाना, बुराई से दूर रहना और अल्लाह के दीन में तलवन दौरानगी से यानी तलवन यानी इस्तेकामत की जिद है, दौरानगी से परहेज करना, अपनी फिक्र करना, आवाम के मामला से दूर रहना। वाज़े रहे कि तलवन इस्तेकामत की जिद है। ज़ेरे मुताला किताब अहले हक की तवज्जो इस तरफ मबजूल करने के लिए तरतीब दी गई है जिसमें इस्तेकामत के मुतालिक पांच उमूर की वजाहत पर खुसूसी तवज्जो दी गई है। इस्तेकामत की अहमियत व फजीलत, इस्तेकामत के फवाइद, इस्तेकामत की हकीकत और उसका मैदान, इस्तेकामत के हुसूल के वसाइल और आखिर में बाज़ इन बुनियादी असबाब का जिक्र किया है जो इस्तेकामत की राह में रुकावटें बनते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि मेरी इस कोशिश को कबूल फरमाए और उसे लोगों के दिलों में इस्तेकामत पैदा करने का सबब बनाए। आखिर में ये बात वाजे करता चलूँ कि ये किताब कोई इल्मी किताब नहीं है, देखें आप तवाज़ो, ये किताब कोई इल्मी किताब नहीं है बल्कि मेरी बाज़ इन तकरीरों की तहरीरी शक्ल है जो सऊदी अरब और हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों में पेश की गई थी, जिसमें वाज व नसीहत का पहलू गालिब और तफहीम व तस्कीर की जबान नुमाया है और इसका सबब मोहतरम भाई जनाब मकसूद अलाउद्दीन सीन मुदीर मरकज दावत इस्लामिया वल खैरिया खेड़ा
खिड़का व इसरार है जो 3 फरवरी 2018 कोकन कोकन के एक प्रोग्राम के बाद उन्होंने किया था। फिर सऊदीया वापस आने के बाद पैगामात के जरिए बार बार मुतालबा होता रहा पैगामात के जरिए बार बार मुतालबा होता रहा। अल्लाह ताला से दुआ है कि मोहतरम को मजीद इस्तकामत इखलास के साथ दीन हक की खिदमत की तौफीक अता फरमाए और कारीन को भी अपने फजल से महरूम ना रखे। मकतूल हसन अलगार सऊदी अरब। तो यहाँ पर मुकदमा खत्म होता है। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूब।